नक्चर्नल कफ, रात के वक्त खांसी। अच्छा, आज मैं आपको बताऊंगा कि रात के वक्त खांसी होने की बड़ी वजह क्या है। पहले नंबर पे हमारे पास आता है गर्ड, गैस्ट्रो एसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज। तेजाब, ये तेजाबियत होती है मैदे के ऊपर की तरफ। सारा तेजाब जो है वो सांस की नाली के अंदर चला जाए, जिसकी वजह से आपको रात के वक्त खांसी होती है। दूसरी वजह, बड़ी वजह जो है वो है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपीनिया, कि अगर आपका वजन ज्यादा है, आप मोटापे का शिकार हैं, जो आपके पट्टे होते हैं गर्दन के, ये जो पट्टे हैं गर्दन के वो रिलैक्स हो जाते हैं, नरम पड़ जाते हैं, तो जिसकी वजह से पहले ही आपकी सांस की नाली के ऊपर प्रेशर डालते हैं, तो जिसकी वजह से आपका सांस ऐसे लगता है कि जैसे कोई बंद हो गया हो, तो इस वजह से आपको खांसी होती है। तीसरे नंबर पे हमारे पास आता है पोस्ट नेजल ड्रिप्स। ये नाक में किसी को एलर्जी हो तो उस वजह से सूजिश हो जाती है। जब आप रात को सोए होते हैं तो कुछ धूपतें जो होती हैं निकलती हैं, जो आपके गले में चली जाती हैं, जिसकी वजह से आपको खांसी होना शुरू हो जाती है। चौथे नंबर पे हमारे पास आता है कुछ ऐसी दवाइयां होती हैं जिसकी वजह से खांसी हो सकती है, स्पेशली जो हमारी पास ब्लड प्रेशर की दवाइयां होती हैं, जैसे कि एस इनहिबिटर्स हैं, जो जैसा कि हमारे पास लेसिनोप्रिल हो गया, अनिलाप्रिल वगैरह हो गई। इस तरह की दवाइयां होती हैं जो आपको खांसी करवा सकती हैं। पांचवें नंबर पे हमारे पास आता है दमा। दमे की वजह से भी अक्सर लोगों को खांसी रहती है। अगर आपका सांस भी फूलता है, आपके सीने से सीटी की आवाज आती है, तो इसके अलावा जो है सीओपीडी एक बड़ी वजह है। सीओपीडी जो है क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, तो इसकी वजह से जो खांसी है वो लंबे अरसे तक रहती है, और साथ में बलगम भी आती रहती है। ये उन लोगों में ज्यादा होती है जो सिगरेट का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं या ऐसे इलाके में रहते हैं जहां पे हर वक्त धुआं और पोल्यूशन हो, तो उन लोगों में ये सीओपीडी हो सकती है।